अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ सामीन। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सर्दियों में फ्लू से बचने के लिए आसान घरेलू टोटके। सर्दियों के शुरू होते ही मौसम के असरात तबीयत पर पड़ते हैं और हर दूसरा शख्स खांसता छींकता नजर आता है। ये वायरल इन्फेक्शन तेजी से फैलता है और हमारी थोड़ी सी बदएहतियाती से अपनी लिपेट में ले लेता है। आप अगर फ्लू का शिकार हो चुके हैं या नहीं भी होते हुए तो कुछ इकदाम करके खुद को और घर वालों को इसकी वजह से होने वाली खांसी, बुखार, दर्द और तबीयत की बेजारी से बचा सकते हैं। अपने हाथ धोएं। फ्लू से बचने का सबसे कारआमद और आसान तरीका है कि हम दिन में कई मर्तबा हाथ धोते हैं। फ्लू से बचने के लिए जरूरी है कि बाहर से घर आकर किसी पब्लिक बस से या गाड़ी से उतरकर किसी से हाथ मिलाने के बाद हाथ जरूर धोएं। खास तौर पर इस मौसम में इसका जरूर ख्याल रखें। ज्यादा पानी पिए। ज्यादा पानी पीना हर मौसम में जरूरी है, लेकिन सर्दी के मौसम में ज्यादा पानी पीना बहुत फायदेमंद है। सर्दी के मौसम में पसीना नहीं आता और प्यास भी कम लगती है, इसलिए हम अक्सर पानी पीना भूल जाते हैं और घंटों प्यासे रहते हैं। दिन में 8 गिलास पानी से कुव्वत मुदाफत में इजाफा होता है, जिससे हमारा जिस्म मुख्तलिफ बीमारियों से मुकाबले के लिए तैयार हो जाता है। वर्जिश। पानी की तरह वर्जिश भी कुव्वत मुदाफत में इजाफा करती है। वर्जिश दौरान खून तेज करने के साथ साथ ज़हनी दबाव में भी कमी करती है, साथ ही जिस्म में टॉक्सिन निकालने का जरिया बनती है। लेकिन अगर आप बीमार हैं तो आपको बहुत ज्यादा आराम की जरूरत है। ऐसी सूरत में जिस्मानी वर्जिश के लिए अपने मालिश से मशवरा करना जरूरी है। चिकन टोस्ट सूप। फल और सब्जियां इस्तेमाल करें। अपनी ग़िज़ा में फल और सब्जियों की मिकदार बढ़ा दें, खास तौर पर विटामिन सी वाली चीजें, पपीता, स्ट्रॉबेरी, ब्रोकोली, शिमला मिर्च, बंद गोभी वगैरह। इसके अलावा विटामिन से का सप्लीमेंट भी लिया जा सकता है। यखनी का इस्तेमाल। ठंड के असरात को खत्म करने के लिए अरसा दराज से यखनी का इस्तेमाल किया जाता है। यखनी का इस्तेमाल गले की खराश में आराम पहुंचाता है और ठंड के असर से बचाता है। ये बच्चों और बड़ों दोनों के लिए मुफीद है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।